الحمد لله وحده واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد عن اسامه بن زيد رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله لم ارك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم في شعبان قال ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم حديث صحيح رواه النسائي سنن نسائی کی ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے ترجمہ دیکھیں صحابی اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول کیا وجہ ہے کہ میں آپ کو شعبان کے مہینے میں جس قدر نفلی روزے رکھتے ہوئے پا رہا ہوں اتنے کثرت سے نفلی روزے آپ کسی اور مہینے میں نہیں رکھتے اس کی کیا وجہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ یہ مہینہ یعنی شعبان کا مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ جس سے لوگ غافل بیٹھے رہتے ہیں جبکہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال بندوں کی عبادتیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں پیش ہوتی ہیں اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جب میرا نام اعمال یا میری عبادتیں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں رہوں یعنی ہمارا نام اعمال جہاں پہ ختم ہو ہماری جو آخری عبادت ہو وہ روزے کی ہو یہ سنن نسائی کی صحیح روایت ہے اس روایت سے متعلق میں چار باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا باتیں تو بہت ساری ہیں لیکن چار باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں سب سے پہلی بات یہ کہ اس روایت سے ماہ شعبان کی یہ فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ اس ماہ میں بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں اور یہ واحد فضیلت ہے ماہ شعبان کی شعبان میں آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری بدعات ہیں بہت سارے لوگ سوالات کرتے ہیں بہت کچھ بحث ہوتی ہے تو آدمی سوچتا ہے کہ اس کی کیا کیا فضیلت ہے کتنی فضیلت ہے تو ان شارٹ مختصر طور پر آپ نے ذہن میں ہمیشہ کے لیے بٹھا لیں کہ یہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کے علاوہ کوئی فضیلت نہیں اس مہینے کی اس ماہ کی فضیلت میں صرف یہ واحد روایت ہے کہ اس میں بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں اس کے علاوہ اور کوئی فضیلت نہیں ہے تو یہ پہلی بات ہے کہ اس روایت سے ماہ شعبان کی یہ فضیلت ہمارے سامنے آتی ہے دوسری بات کہ اس ماہ میں خصوصی عبادت کا اگر کوئی اہتمام ہونا چاہیے تو روزہ ہے یعنی اگر اس کی فضیلت معلوم ہونے کے بعد اگر آدمی پوچھے کہ اس ماہ میں کچھ خاص ہم کیا کر سکتے ہیں کوئی خاص عبادت تو اگر کسی خاص عبادت کا ہم اہتمام کرنا چاہتے ہیں تو وہ صرف روزہ ہے روزے کے علاوہ کچھ بھی نہیں اس ماہ میں جو بدعات اور خرافات ہوتی ہیں ان کا ایک بڑا تسلسل ہے خاص طور سے 15 شعبان کے دن کو اور اس کی رات کو تو اور زیادہ یہ ساری چیزیں غیر ثابت شدہ ہیں اس میں سے کچھ بھی ثابت نہیں ہے اگر اس ماہ میں خصوصی عبادت کرنے کا شوق ہمارے اندر ہے تو ہم صرف اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھ سکتے ہیں وہ بھی پورے ماہ میں جتنا ہو سکے کسی ایک تاریخ کو خاص کر کے نہیں جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ ہو سکے ہم اس ماہ میں روزہ رکھیں جیسا کہ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابی نے تو یہ پوچھا کہ اس ماہ میں آپ اتنے زیادہ روزہ رکھتے ہیں اتنا آپ کسی اور ماہ میں نہیں رکھتے اس کی وجہ کیا ہے تو اس روایت کا سیاق کیا بتاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ میں سب سے زیادہ روزہ رکھتے تھے بلکہ اماں عائشہ رضی اللہ کی دوسری روایات ہیں ان میں پتہ چلتا ہے کہ رمضان کے بعد اگر سب سے زیادہ روزے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ماہ میں رکھے ہیں تو یہی شعبان کا مہینہ ہے بہرحال اس ماہ میں سب سے اہم عبادت یا کہہ لیں کہ جو کوئی خصوصی عبادت ہم انجام دے سکتے ہیں وہ یہی عبادت ہے روزے کی یہ دوسری بات ہے تیسری بات یہ کہ اس روایت میں آپ دیکھیں ایک چیز کیا ہے اس مہینے کی جو فضیلت بتائے گی وہ اس حوالے سے کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں اس سے ایک ہم کو اشارہ ملتا ہے اس سے ہم کو ایک سبق ملتا ہے ایک نصیحت ملتی ہے کہ ایسے جو بھی تاریخ ہیں یا جو بھی دن ہے جو بھی حالات ہیں جو بھی ایام ہیں جن میں ہمارے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں ان ایام میں ہمیں اچھی عبادت کرنی چاہیے خاص طور سے روزہ اس لیے آپ دیکھیں کہ وہ تمام اوقات جن کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ اس میں بندوں کے اعمال اللہ کے یہاں پیش کیے جاتے ہیں
उसमें खसूसी इबादत खास तौर से रोज़े का हुक्म मिलता है। मिसाल के तौर पर कुल चार हालात ऐसे हैं जिनमें बंदों के आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं। सबसे पहला वक्त है योमिया, यानी रोज़ आना बंदों के आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं। और दूसरा हफ्तावारी, हफ्ते में भी हमारे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं। और तीसरा सालाना, एक साल में भी हमारे आमाल पेश होते हैं। और चौथा ज़िंदगी भर का, जब आदमी की जान निकल जाती है। तो ये चार टाइम पे हमारे आमाल अल्लाह के यहाँ पहुँचते हैं, यानी अल्लाह के यहाँ जो हमारी जो असल फाइल है वो अपडेट होती रहती है रोज़ाना और हर हफ्ता और हर साल। और जब आदमी की सांस बंद हो जाती है तो वहाँ जाके हमारी फाइल बंद होती है। तो ये जो चारों अवकात है ना, हर दिन, हर हफ्ता और हर साल और मरते वक्त, इन तमाम अवकात में हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम इबादत में रहें। और अगर हम अहादीस देखें तो रोज़ाना देखिए, बाद रात उसमें मिलता है कि जो योमिया जो हमारे अमाल पेश होते हैं वो फजर के बाद और असर के बाद, फजर के बाद भी देखें आप, और असर की जो नमाज है वो ख़ुद अपने आप में इतनी बड़ी इबादत है कि उसको सलात उस्ता कहा गया है। बल्कि सही बुखारी की रवायत है, मन तरक सलात अलअस्र फ़कत हबिता अमलु, जिसने असर की नमाज़ छोड़ दी उसकी सारे अमल बर्बाद हो गए। तो फजर और असर की बड़ी अहमियत है, क्योंकि आपने फजर पढ़ लिया ना तो अब इसके बाद आपकी फ़ाइल अल्लाह के पास जाने वाली है, यानी रात की पूरी फाइल, रात का पूरा रिकॉर्ड। और आपने असर पढ़ लिया तो अब असर की, असर तक का रिकॉर्ड आपका अल्लाह के पास जाने वाला है। इसलिए फजर और असर बतौर ख़ास हमें उसमें एहतमाम करना चाहिए, न सिर्फ ये कि छूटने ना पाए बल्कि अच्छी तरह से अदा हो। फजर भी हमारी बहुत अच्छी से अदा हो और असर की नमाज भी बहुत अच्छे से अदा हो। ये योमिया का मतलब होगा, यानी योमिया जो हमारे अमाल अल्लाह के बारगाह में पहुँचते हैं। और हफ्तावारी देखें तो सोमवार और जुमेरात का मसला है, और सोमवार और जुमेरात के बारे में आपको खुसूसी हदीस मिलेगी कि अल्लाह के नबी इन दोनों दिनों में भी रोज़ा रखते थे, इन दोनों दिनों में भी रोज़ा रखते थे, क्योंकि इन दोनों दिनों में यानी हफ्तावारी अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं। और सालाना के ताल्लुक से तो आप ये देख ही रहे हैं कि जो रवायत मैंने आपके सामने पढ़ी है कि शाबान में आप खुसूसी रोज़ा रखते थे। और ऐसे ही जब उम्र ख़त्म हो जाए, आदमी आखिरी उम्र को पहुँचे, तो इस मरहले में चूँकि अभी जैसे उसकी सांस बंद होगी उसकी फाइल अल्लाह के यहाँ पहुँचेगी, इसलिए उसे कोशिश करनी चाहिए कम से कम इन अवकात में तो तौबा कर ले, इन अवकात में अपनी सुधार कर ले। सही बुखारी की एक हदीस भी, इन्नमल आमालु बिल खवातीम, कि आदमी जिस हालत में मरता है उसी हालत के अतबार होता है। तो ये हमेशा चौकन्ना रहना चाहिए, जब भी कोई हालत ऐसी आ जाए कि आदमी को लगे कि इसमें हम जा सकते हैं तो अपनी इबादतें बढ़ा देनी चाहिए, अल्लाह से ताल्लुक और उसका बढ़ जाना चाहिए। ख़ास तौर से जो भी इबादतें हैं, ख़ास तौर से रोज़ा है। देखिए उस्मान बिन अफ्फान रज़ी अल्लाह अन्हु हम जानते कि जब वो शहीद हुए तो रोज़े की हालत में थे, यानी उनको कुछ इशारा हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ज़िंदगी में बता दिया था कि वो शहीद होने वाले हैं, अब उनको इशारा मिला तो वो रोज़े में अपने दिन गुजार रहे हैं, रोज़े में अपने दिन गुजार रहे हैं, और इसी हालत में उनकी शहादत हुई। तो इससे हमको ये मिलता है कि अगर हमें ऐसा महसूस हो कि शायद हम इस दुनिया से चले जाएँ, ख़ास तौर से बीमार हों, कोई मसला हो, ज़रूरी नहीं कि हम मर जाएँ, लेकिन हो भी सकता है बीमार हो गए, एक्सीडेंट कुछ भी हो गया हमारे साथ, जिसमें हमें ज़रा सा भी अंदेशा हुआ कि हम यहाँ से जा सकते हैं, तो हमें अपनी इबादतें बढ़ा देनी चाहिए, कम से कम जिक्र व अज़कार बढ़ा देना चाहिए। ये एक तीसरी चीज़ हमें मालूम होती है। एक चौथी और आखिरी चीज़ ये कि इस हदीस से रोज़े की भी अहमियत मालूम होती है। आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बताया कि इस महीने में हमारे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं, यानी साल भर के, तो इस महीने में खुसूसी इबादत के लिए जिस इबादत को चुना वो रोज़ा है। भाई ये भी तो हो सकता था कि चूंकि इस महीने में बंदों के आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं, ज़्यादातर सदका खैरात करें, जिक्र व अज़कार करें, तस्बीह व तहलील करें, तिलावत करें, बहुत सारी इबादतें हो सकती हैं जिन्हें किया जा सकता था कि हमारी फाइल यहाँ पर ख़त्म हो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े को क्यों चुना? उसके पीछे राज ये है कि रोज़ा ऑल इन वन, यानी सारी इबादतों को समेट लेता है। एक आदमी जब रोज़ा रखता है तो वो तिलावत भी करता है, जिक्र अज़कार भी करता है, बहुत सारी चीज़ों के लिए पाबंद हो जाता है, और रोज़े की हालत में किसी को डांट नहीं सकता है, किसी को मार नहीं सकता, किसी से बदकलामी नहीं कर सकता है, बीवी से हमबिस्तरी नहीं कर सकता, यानी इतनी पाबंदियों में वो खुद आ जाता है कि रोज़ा अपने आप में ये एक इबादत नहीं, ये सारी बहुत सारी इबादतों का मजमुआ है। तो इसलिए रोज़े की फजीलत भी मालूम होती है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चुनते थे, यानी हमारे नामे अमल का जो आखिरी अमल हो, चाहे वो पीर जुमेरात का रोज़ा हो, चाहे शाबान का रोज़ा हो, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा ज़्यादा ज़्यादा रखते थे, क्योंकि रोज़ा रखने वाला सिर्फ रोज़ा नहीं रखता है, उसकी ज़बान भी रोज़ा रखती है, उसका हाथ भी रोज़ा रखता है, उसका जिस्म भी रोज़ा रखता है, यानी हर चीज़ तमाम बुराइयों से अपने आप को बचा के रखता है। न सिर्फ बुराइयाँ बल्कि आम दिनों में जो चीज़ जायज़ भी है,
जैसे आम दिनों में किसी को डांट सकता है, किसी को सख्त जवाब दे सकता है, ये सब उसके लिए जायज़ है, लेकिन रोज़े की हालत में ये भी नहीं कर सकता। तो इसलिए रोज़े की भी एक फजीलत मालूम होती है कि रोज़ा कितनी अहम इबादत है कि वो अपने अंदर बहुत सारी इबादतों को लिए हुई है। तो ये सुनन नसई की एक हदीस थी जिससे मुतल्लिक बहुत सारी बातें अहले इल्म ने लिखी हैं, लेकिन मैंने चार बातें आपके सामने रखी हैं। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह ताला हम सबको ये हदीस और इस तरह की तमाम हदीस समझने, पढ़ने और उसके मुताबिक अमल की तौफीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन।